अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब मज़े में होंगे, ठीक होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। ईद क्लीनिंग सीरियल की आज ये आखिरी क्लीनिंग है और लाइटें बहुत जा रही हैं और गर्मी भी बहुत शदीद है, लेकिन ईद भी हमारी आ रही है और ईद की प्रिपरेशन भी करनी है। तो आज ये सब कुछ आपके साथ शेयर करूँगी और महीने के आखिरी दिन में सब्ज़ी गोश्त सब खत्म हो चुका होता है और पकाने का बड़ा मसला होता है। तो आज ₹100 खर्च करके मैंने बहुत मज़ेदार सा खाना बनाया है। तो क्या खाना बनाया, तो ये सब आप आज की वीडियो में देखेंगे। तो आपने मेरी वीडियो को फुल देखना है। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। आज सबसे पहले मैंने किचन क्लीनिंग की थी, बहुत ज़्यादा नहीं थी, हल्की-फुल्की मुझे क्लीनिंग करनी थी, बस वो सारा काम मैंने कर लिया था और बास्केट वगैरह मुझे बर्तन की धोनी थी, वो धो के लगा दी थी और सारे बर्तन इसके अंदर सेट कर दिए थे। ईद के हिसाब से जो क्लीनिंग मेरी स्टार्ट हुई थी, सारी क्लीनिंग अल्लाह का शुक्र है मेरी आज ख़त्म हो गई, बस किचन मैंने एंड में रखा था और किचन की बहुत हल्की-फुल्की सी करनी थी, तो वो भी आज मैंने ख़त्म कर ली और क्लीनिंग की तरफ से बिल्कुल रिलैक्स हो गई हूँ और अब मैं सोच रही थी कि क्या पकाऊँ और जब महीने के आखिरी दिन होते हैं ना, तो सब्ज़ी गोश्त हमारी सब ख़त्म हो चुकी होती है और ज़ाहिर-सी बात है पैसों का भी शॉर्ट होता है क्योंकि तनख़्वाह आने में टाइम लगता है, किसी की पहले को आ जाती है, किसी की 20 की तारीखों में आती है। तो ये बड़े मसले होते हैं एंड के दिनों में, तो बस मैं भी ये सोच रही थी क्या पकाऊँ, कुछ समझ में नहीं आ रहा था। फ्रीज़र में देखा तो फ्रिज में थोड़ी-थोड़ी चीज़ें पड़ी थी, 3 कोफ्ते थे जो हम पूरे नहीं होते और थोड़ी-सी पालक पड़ी थी, वो भी पूरी नहीं हो सकती थी, तो मैंने कहा चलो इन सब चीज़ों को मिक्स करके पका लेती हूँ। बस ₹100 खर्च करके मैंने आलू मँगवा लिए थे, मैंने कहा आलू, कोफ्ते और पालक को मिला के एक अच्छा-सा खाना तैयार कर लेती हूँ। देखिए दिमाग चलाना पड़ता है, जुगाड़ लगाने पड़ते हैं, तो काम और मसला हल हो जाता है हमारा। और देखिए सिर्फ़ ₹100 मैंने खर्च किए हैं, ₹100 खर्च करके मैंने आलू मँगवाए और आलू मिला के मैंने फिर इन चीज़ों को बना लिया। कह लें कि थोड़ी-थोड़ी चीज़ें थी जो पूरी नहीं होती, लेकिन जब मैंने उसमें आलू डाले तो वो चीज़ मेरी अच्छी बन गई और अब माशाल्लाह बहुत मज़ेदार सा खाना रेडी हो। और जब मैंने हस्बैंड को बताया कि मैंने ₹100 खर्च करके मज़ेदार सा खाना रेडी किया है आज, तो वो भी हैरत कर रहे थे कि ₹100 में क्या खर्च बनता है। और देखिए हम हाउसवाइफ़ अपनी अक्लमंदी और सलीक़ा-शुआरी से बहुत ही कम बजट में अपने घर को बहुत अच्छे तरीके से चला सकते हैं। चलिए जी, अब आ जाते हैं हम रेसिपी की तरफ जो ₹100 में तैयार हुई है। यहाँ पे मैंने ऑयल डाल के प्याज़ को ब्राउन कर लिया था। जब प्याज़ ब्राउन हो गई तो उसमें हमने डाल दिए अपने बेसिक मसाले, पिसा हुआ धनिया, पिसी हुई मिर्च, हल्दी, अदरक लहसुन का पेस्ट, नमक। ये सब चीज़ें डाल के हमने इसमें डाल दिया था टमाटर की प्यूरी भी मेरी देखें ख़त्म पे थी, बिल्कुल थोड़ी-सी थी तो वो भी आज यूज़ हो गई। वो भी मैं इसके अंदर डाल दूँगी और फिर इसमें हम थोड़ा-सा पानी ऐड कर देंगे और उसको फिर हम ढक के इस मसाले को भूनेंगे ताकि अच्छा से मसाला हमारा भून के तैयार हो जाए। अब जब तक हमारा मसाला भून रहा है तो हमने इस टाइम को ज़ाया नहीं करना। इतनी देर में मैंने ये आलू काट लिए थे, छील लिए थे और उनको मैंने पानी में भिगो के रख दिया था। गर्मी इतनी ज़्यादा है, कोशिश यही होती है कि एक वक़्त में कई काम साथ-साथ निपटाते जाएँ ताकि जल्द से जल्द हमारे किचन के काम ख़त्म हो जाएँ। और आप लोग बताएँ कि आप लोगों की तैयारी कहाँ तक पहुँची है? आप लोगों की तो तैयारी माशाल्लाह कंप्लीट हो चुकी होगी। मेरी सब बहनें अपने कामों से फ़ारिग हो चुकी होंगी क्योंकि मैंने तो बहुत काफ़ी लेट अपनी तैयारियाँ शुरू की थी क्लीनिंग वग़ैरह की। तो मैं इसलिए आज इतनी ज़्यादा लेट हो गई, नहीं तो मैं भी वक़्त से पहले सारे काम कर लेती हूँ। लेकिन गर्मी ने इतना दिमाग ख़राब किया हुआ है, फिर लाइटें भी इतनी जा रही हैं ना, तो बस इन चीज़ों की वज़ह से काफ़ी परेशान रही थी। और ये देखें ये आलू छीलते हुए मेरा पिलर ख़राब हो गया और अभी मैंने नया लेकर आई थी, लेकिन इतना बुरा निकला है कि एक ही दफ़ा के इस्तेमाल में वो टूट गया। ऐसा भी होता है कभी-कभी लाइफ़ में। आलू काट के फिर थोड़ी देर मैं टेरेस में आ गई थी। मैंने कहा थोड़ी-सी फ्रेश हवा ले लीजिए और बाहर इतनी रौनक लगी हुई है आजकल हमारे यहाँ। माशाल्लाह जानवर आए हुए हैं, तो बच्चे तो सारे फुल टाइम बाहर ही निकले होते हैं क्योंकि बच्चों की भी स्कूल की छुट्टियाँ हो गई हैं। और कुर्बानी के जानवरों की तो बच्चों के साथ दोस्ती ज़्यादा होती है। इतनी खिदमतें करते हैं, इतना घुमाते फिराते हैं, एक रौनक लगी हुई है, बहुत अच्छा लग रहा है बाहर। तो बस ये आके मैं यहाँ टेरेस में खड़ी हो जाती हूँ थोड़ी देर के लिए, एक तो हवा अच्छी चल रही होती है ठंडी और दूसरे बाहर रौनक लगी हुई होती है, तो देख के थोड़ा-सा माइंड भी हमारा फ्रेश हो जाता है। और बस फिर मैं आ गई थी किचन में, मसाला देख लिया और मसाला हमारा देखें भुनाई पे आ गया था और बहुत ही मज़ेदार सी खुशबू आ रही थी। अब इसमें मैं ऐड कर दूँगी जो आलू काट के रखे थे, वो आलू इसके अंदर डाल देंगे। अभी तक आप लोगों ने मेरी वीडियो को लाइक नहीं किया है, तो मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए। जो न्यू मेरे चैनल पर आते हैं, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दिया करें और एक छोटा-सा प्यारा-सा कमेंट ज़रूर किया करें और वीडियो को फुल देखा करें। और मेरी पिछली वीडियो पे आप लोगों ने बहुत प्यारे-प्यारे कमेंट्स किए, आप लोगों से मैंने कुछ सवाल किए थे जिसके जवाब आप लोगों ने शेयर किए, तो इतनी इज़्ज़त देने का आप लोगों का बहुत शुक्रिया। चलिए जब आ जाते हैं हम रेसिपी की तरफ और मैंने मसाला अच्छा सा भुन गया था, तो उसमें डाल दिए थे आलू और थोड़ा-सा पानी ऐड कर दिया। जब आलू हमारे हाफ़ डन हो गए थे, तो उसके बाद फिर मैंने इसमें पालक डाल दी और साथ ही कोफ्ते भी डाल दिए और फिर हमने इसको ढक के पकाना है इतनी देर कि कोफ्ते भी हमारे पक जाएँ और जो है आलू है वो जो कसर है वो भी पूरी हो जाए और चूल्हे को हमने स्लो ही रखना है। अब यहाँ पे देखें कोफ्ते भी हमारे गल गए अच्छे से, आलू भी गल गए और अब इसमें ऐड कर दूँगी मैं कसूरी मेथी, ईशान की कसूरी मेथी इसमें डालूँगी। मेथी ज़रूर डालिएगा, मेथी से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। जिस चीज़ में पालक यूज़ होती है ना, उसमें मेथी ज़रूर ऐड करा करें, बहुत अच्छा टेस्ट आता है सालन का। बस अब इसको हमने ढक के इतनी देर पकाना है कि इसका ऑयल जो है ना सेपरेट हो जाए।
अब यहाँ पे देखें ऑयल सेपरेट हो गया। अब इसमें ऐड कर दूँगी पिसा हुआ थोड़ा-सा गरम मसाला खुशबू के लिए, और ये हमारा मज़ेदार सा आलू कोफ्ते पालक रेडी हो गए हैं। और देखिए कोई चीज़ भी कंप्लीट नहीं थी, थोड़ी-थोड़ी चीज़ों से मज़ेदार सा आज का ये खाना हमारा रेडी हो गया था सिर्फ़ ₹100 के आलू मँगवा के। तो ये देखें इसकी फाइनल लुक। फिर मैंने अपना व्लॉग दूसरे दिन दोपहर से स्टार्ट किया था जब हम बाज़ार से होकर आ गए थे, क्योंकि सारी चीज़ें हमने लेनी थी, जिसमें सब्ज़ी, गोश्त और चिकन वग़ैरह थी। और कहते हैं लाइटें बहुत जा रही हैं तो बहुत ज़्यादा भर-भर की चीज़ें मैंने इस दफ़ा प्रिपरेशन नहीं की थी ईद की। बस 1 हफ़्ते के हिसाब से मैं चीज़ें लेकर आई थी, जो 1 हफ़्ता बस हमारा निकल जाए और उसके बाद हम दोबारा ले आएँगे, क्योंकि ज़ाहिर है थोड़ी बहुत तो हमें तैयारी करके रखनी होती है, मेहमानदारी होती है त्योहार पे। तो बस उस हिसाब से मैं चीज़ें ले आई थी। तो यहाँ पे मैंने फ़ालसी ले लिए थे, आजकल फ़ालसे बहुत मज़े के आए हुए हैं, तो और इसका शरबत भी बहुत मज़े का बन रहा है और बहुत सुकून मिलता है इस फ़ालसे का शरबत पी के। तो बस मैं फ़ालसे लेकर आ गई थी, फ्रूट में खाली मैंने फ़ालसे लिए थे। इनको धो के मैं अच्छी तरह फ्रीज़ कर दूँगी और जब बनाना होता है शरबत तो निकाला, शरबत बना लिया। और हरा मसाला मैंने ले लिया था, क्योंकि ईद वाले दिन तो ये चीज़ें मिलती भी नहीं हैं और बहुत महँगी हो चुकी होती हैं। तो बस ये कि थोड़ा-सा मैंने हरा मसाला लिया था, इसमें हरा धनिया, हरी मिर्चें थी, टमाटर थे, और टमाटर देखें अब फिर से महँगे होने शुरू हो गए। तो बस ये कि लाइट को देखते हुए और मौसम को देखते हुए मैंने बस थोड़ी बहुत चीज़ें ले ली थी, जो और ये चीज़ें मैंने बस वही ली थी जो बेसिक होती हैं, जो हमारी डेली रूटीन में यूज़ होती हैं, जिसमें हरा मसाला है, टमाटर हैं। तो ये तो लाज़मी मुझे लेना था, और मैं ये हरा मसाला ला के मैं इस तरह सेव कर लेती हूँ, तो जो है हफ़्ता 10 दिन मेरा हरा मसाला बिल्कुल फ्रेश रहता है। और आप लोगों के साथ में मैंने बहुत सारी टिप्स इसकी शेयर की हैं, हरा मसाला सेव करने की, सारी मतलब यूज़फुल हैं। लेकिन ज़्यादातर जो मैं रखती हूँ, वो इस तरह इस बॉक्स में रखती हूँ, उसमें मेरे जो है हरा मसाला बिल्कुल फ्रेश रहता है। तो आप भी इस तरह बॉक्स, ये जो है ये बॉक्स तो सबके घरों में आते हैं, हम लोग जब खाना ऑर्डर करते हैं तो इन बॉक्स को फेंका नहीं करें, ये बॉक्स बहुत काम आते हैं। कुछ चीज़ें मेरी फ्रीज़र में रखी हुई थी, तो उस हिसाब से ही मैंने चीज़ें ली थी। टमाटर का पेस्ट जो है वो ख़त्म हो चुका था मेरा, तो ख़ैर इस दफ़ा मैं टमाटर की प्यूरी तो बना के नहीं रखूँगी, मैं टमाटर ऐसे फ्रेश ही रख दूँगी नीचे बॉक्स में। और यहाँ हरी मिर्चें मैंने ले ली थी, ये भी काफ़ी इस्तेमाल होती हैं चीज़ों में। तो बस ये वो चीज़ें मैंने ले ली थी जिनकी ज़रूरत पड़ती है, और तो 1 वीक के हिसाब से मैंने ये सारी चीज़ें ले ली थी कि दावतें वग़ैरह होंगी तो ये कि मुझे किसी चीज़ की परेशानी नहीं होगी। घर में चीज़ें मौजूद होती हैं तो बस आप जल्दी से किचन में जाएँ, फटाफट कुकिंग कर लें। तो उस हिसाब से मैं अपने 1 वीक के हिसाब से ये सारी चीज़ें लेके आ गई थी। अब यहाँ पे मैं ये लहसुन को भिगो के रख दूँगी, कि ये अगर इस तरह पानी में भिगो के रख देना, लहसुन बहुत जल्दी छिल जाता है और हाथों में जलन नहीं होती। तो मैं हमेशा आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ कि जब भी मैं लहसुन लेकर आती हूँ महीने का पीसने के लिए, तो मैं इस तरह पानी में पहले इसको भिगो के छोड़ देती हूँ 10-15 मिनट, और फिर उसके बाद आप इसको छीलें तो आराम से छिल भी जाता है, हाथों में जलन बिल्कुल भी नहीं होती। और यहाँ पे देखिए सारा लहसुन मैंने तोड़ के उसके अंदर फिर डाल दूँगी पानी, और फिर इसको मैं 10-15 मिनट के लिए रख दूँगी। ये बहुत ही आसान टिप्स है, और इस तरह अगर आप छीलें ना लहसुन तो हाथों में बिल्कुल जलन नहीं होती, तो मेरे तो हाथों में बहुत ज़्यादा जलन हो जाती है। लेकिन जब पानी में लहसुन भीग भीग जाता है ना, तो उसकी झाड़ जो कम हो जाती है। बस जितनी देर में लहसुन हमारा भीगेगा उतनी देर में मैंने अदरक भी छील ली थी। और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कि हम कम जगह पे ज़्यादा से ज़्यादा चिकन और गोश्त किस तरह हम अपने फ्रीज़र में सेव कर सकते हैं, स्पेशली वो जो जिनके फ्रीज़र छोटे हैं। अच्छा, लेने हम गोश्त भी गए थे, लेकिन गोश्त तो हमें कहीं भी नहीं मिला, सारे दुकान वाले बंद कर चुके थे, और ये पता लगा था कि अब वो ईद के बाद ही खोलेंगे, अब गोश्त नहीं मिलेगा। तो ख़ैर हम फिर चिकन ही लेकर आ गए थे, और आपको मैं बताऊँगी कि आप कम जगह पे किस तरह अपने चिकन गोश्त को सेव कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे मैंने ट्रे ली है, ट्रे के ऊपर मैं बिछा दूँगी ये शीट, और ये है ब्रेड की शीट, और ये सबके घरों में ब्रेड आती है, तो इस तरह की आप थैलियाँ जो है सेव कर लिया करें। और फिर मैंने ट्रे के ऊपर बिछाई है, अगर थैली हम ट्रे पे बिछाएँगे तो आसानी से गोश्त निकल जाएगा। चिकन या गोश्त जो भी आप इस पे रख रहे हैं। फिर उसके ऊपर दूसरी थैली रख देंगे, और इस तरह हम लेयर पे लेयर लगाते जाएँगे, और एक ट्रे में हम 5-6 लेयर लगा के गोश्त को और चिकन को सेव कर सकते हैं। और देखिए जितनी बड़ी हमारी ट्रे है ना, बस इतनी ही जगह हमारी फ्रीज़र में लगेगी, और बाकी जो है हमारा गोश्त इस तरह सेव हो जाएगा। तो मैं हमेशा इसी तरह सेव करती हूँ, मेरी आप पिछली वीडियो में जाके देखें, और काफ़ी लोगों को पसंद भी आई मेरी ये टिप। इस तरीके से ना आप बहुत ज़्यादा गोश्त, बहुत ज़्यादा चिकन कम जगह पे कहते हैं सेव कर सकते हैं। तो ये इस तरह आपको एक मैंने आइडिया दे दिया है कि माशाल्लाह जिनके घर में कुर्बानी होगी तो उनके लिए बड़ा मसला होता है गोश्त को सँभालना, सेव करना, तो आप इस तरीके से रख सकते हैं। और दूसरा तरीका ये है कि ज़िप बैग आप मँगवा लें, इस ज़िप बैग में भी बड़े आसान तरीके से हम गोश्त को और चिकन को सेव कर सकते हैं। देखिए ज़िप बैग में जब हम कोई चीज़ भी रखते हैं ना, तो वो भी स्पेस कम लेते हैं, और कम जगह में काफ़ी सारे बैग हमारे आ जाते हैं। और यहाँ पे मैं आप लोगों को टिप्स दूँगी कि आप लोग सनी प्लास का पैकेट लाके अपने किचन में ज़रूर रखें, क्योंकि स्पेशली वो लोग ज़रूर रखें जिनके घर में कुर्बानी हो रही है। क्योंकि गोश्त की कटिंग करते वक़्त काफ़ी हाथ हमारे ज़ख्मी होते हैं, और सनी प्लास की हमें बहुत ज़रूरत पड़ती है, और उस टाइम कोई दुकान नहीं खुली होती और काफ़ी परेशानी होती है, तो ये चीज़ें ला के ज़रूर आप लोग रखें।
देखिए छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं, छोटी-छोटी बातें होती हैं, देखिए अगर इनका ख़्याल रखें ना, तो हम बहुत बड़े-बड़े मसलों से बच सकते हैं। और एक टिप्स मैं आप लोगों को और दूँगी कि देखिए गर्मी बहुत ज़्यादा है तो कुर्बानी होगी माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सबके घरों में। लेकिन ये कि आप लोग गोश्त का इस्तेमाल कम रखें, लेकिन जब वो गोश्त के इस्तेमाल के साथ जो है आप सैलेड का इस्तेमाल ज़्यादा रखें, क्योंकि देखिए गर्मी बहुत ज़्यादा है और गोश्त होता है गरम। तो जब हम गोश्त ही गोश्त का इस्तेमाल ज़्यादा रखते हैं तो फिर तबीयतें हमारी ख़राब होती हैं। तो गोश्त के साथ आप सैलेड का, दही का, इन चीज़ों का इस्तेमाल ज़रूर रखें। साथ में कोई एक सब्ज़ी, एक दाल ज़रूर बनाएँ। गोश्त भी खाएँ, गोश्त खाने को मना नहीं कर रही मैं आप लोगों को, लेकिन गोश्त के साथ दाल सब्ज़ी का भी इस्तेमाल ज़रूर रखें। चलिए जी, अब रेडी कर लेते हैं हम ये अदरक लहसुन का पेस्ट भी, दोनों चीज़ें मेरी छील के तैयार हो गई हैं। और किसी ने मुझसे पूछा था कि अदरक लहसुन का पेस्ट बनाते हुए क्या दोनों चीज़ों को हमें बराबर रखना चाहिए? तो मैं तो जो है लहसुन ज़्यादा रखती हूँ, अदरक कम रखती हूँ। जैसे आधा किलो अगर लहसुन लिया है, तो 1 पाव मैं अदरक लेती हूँ। तो मैं इस तरह चीज़ों को मिला के और इसका पेस्ट बना के रखती हूँ। आपकी मर्ज़ी, आप बराबर भी ले सकती हैं और मेरी तरह इस तरह लहसुन ज़्यादा और अदरक कम भी रख सकती हैं। दोनों तरह से पेस्ट अच्छा ही बनता है। मुझे लहसुन ज़्यादा पसंद है, तो मैं लहसुन का ज़्यादा इस्तेमाल रखती हूँ और अदरक थोड़ी कम लेती हूँ। अच्छा, नेट पे मैंने काफ़ी वीडियो में देखा है कि लोग कहते हैं कि अदरक लहसुन को ऑयल में पीस के रखें तो अदरक लहसुन का टेस्ट ख़राब नहीं होता और उसकी जो शक्ल है वो भी ख़राब नहीं होती है। लेकिन अब देखें हर कोई तो ऑयल में अदरक लहसुन पीस के नहीं रख सकता, इतनी महँगाई है, हर कोई अफ़ोर्ड नहीं कर सकता कि वो ऑयल में अदरक लहसुन पीस के रखे। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को एक टिप्स दूँगी कि इस तरह अगर आप पीस के रखेंगे तो कभी भी आपका अदरक लहसुन ख़राब नहीं होगा, ना टेस्ट वाइज़, ना लुक्स वाइज़। तो मैं अदरक लहसुन जब पीसती हूँ तो उसमें जो है पानी का इस्तेमाल थोड़ा लेट करती हूँ, बहुत कम पानी में पीसती हूँ और साथ ही मैं उसमें ऐड कर देती हूँ कहते हैं थोड़ा-सा नमक और कुछ चमचे में उसके ऑयल का। अब जो मैंने अदरक लहसुन लिया है, आधा किलो लहसुन और 1 पाव अदरक, तो इसमें मैंने 3 से 4 टेबल स्पून ऑयल ऐड कर दिया था, थोड़ा-सा पानी ऐड किया था और नमक। ये तीनों चीज़ें डाल के मैंने इसका गाढ़ा-गाढ़ा सा पेस्ट बना लिया था। तो इस तरह अगर बना के रखें तो भी इसका कोई ना टेस्ट ख़राब होता है, ना इसका कलर ख़राब होता है, बिल्कुल सही रहता है। अब यहाँ पे देखें ये अदरक लहसुन का पेस्ट मेरा रेडी हो गया है। अब इसको मैं रख दूँगी एयर टाइट बॉक्स में और फ्रीज़र में डाल दूँगी। डेली रूटीन कुकिंग के लिए मैंने नीचे फ्रिज में एक बोतल में अदरक लहसुन रखा हुआ है, जो मैं 1 हफ़्ते के हिसाब से रखती हूँ और बाकी मैं फ्रीज़र में सेव कर लेती हूँ। और ये अभी ये कि मेरे पास नीचे रखा हुआ था, तो ये जो अभी मैंने फ्रेश पीसा है, इसको मैं फ्रीज़र में ही रख दूँगी। तो इस तरह आप ये अदरक लहसुन को पीस के सेव कर सकते हैं। आप चाहें तो क्यूब्स में भी सेव कर सकते हैं, लेकिन मैं इस तरह सेव करती हूँ। अब ये देखें नेक्स्ट डे मॉर्निंग ये अच्छी-सी मेरी चिकन जो है फ्रीज़ हो गई थी। अब मैं आपको बताऊँगी कि इसको हम किस तरह रख सकते हैं। अब इसको आप 2 तरीके से रख सकते हैं। देखिए ये मैंने इसकी जो शीट लगाई थी ना, इससे इतनी आराम से इज़िली जो है हमारी चिकन या गोश्त जो भी हम इसको सेव करेंगे ना, तो ये निकल जाएगा और अच्छी तरह ये फ्रीज़ हो गई है। तो अब इसको मैं सारा निकाल लूँगी और फिर इसको हमने किस तरह सेव करना है वो भी मैं आपको बताऊँगी। और देखिए ये इस तरह अलग-अलग बोटियाँ रहती हैं ना, तो हमें यूज़ करने में बड़ी आसानी रहती है। हमें जिस तरह की जो भी बोटी चाहिए, जितनी बोटियाँ चाहिए, हम इसको निकालें और आराम से बना लें। वो ज़रा जो एक पैकेट बना के रखते हैं, एक डल्ला पूरा बना के रखते हैं ना, तो उसमें हमें समझ में भी नहीं आता गोश्त कौन-सा है। बेशक उस पे लिख के रखें लेकिन समझ में नहीं आता है। तो मैं तो हमेशा इस तरह रखती हूँ। जब से मैंने इस तरह रखना शुरू किया ना, आप यकीन करें मेरे लिए तो इतनी आसानी हो गई है और मैंने जितनी बार भी ये शेयर किया है ना, इसको लोगों ने बहुत पसंद किया है। तो बस आप लोग की आसानी के लिए एक बार मैंने और शेयर कर दिया कि बकरीद आ रही है, सभी ने गोश्त सेव करना है, तो आप इस तरह गोश्त को सेव कर सकते हैं। अब देखें पहला तरीका ये है कि इस तरह ये सारी बोटियाँ आप शॉपर में डाल सकते हैं और पैकेट बना के रख सकते हैं। अपने फ्रीज़र की जगह के हिसाब से पैकेट बना लें और रख दें और अलग-अलग बोटी या पैकेट खोलें, बोटियाँ निकालें और पका लें। और दूसरा तरीका ये कि ये ज़िप बैग में भी आप इस तरह रख सकते हैं। ज़िप बैग में रखने से ये होगा कि कम जगह में रह काफ़ी सारे आ जाते हैं और जगह कम लेते हैं। लेकिन शॉपर जो है हम रखते हैं ना, शॉपर में जगह ज़्यादा लगती है। तो आप इस तरह भी रख सकती हैं। 2 तरीके आपको जो आपको अच्छा लगे आप इस तरह रख सकते हैं। चाहे वो चिकन हो, चाहे गोश्त हो। आज मैंने आप लोगों के साथ अपनी ईद प्रिपरेशन और कम जगह पे ज़्यादा से ज़्यादा चिकन और गोश्त हम किस तरह सेव कर सकते हैं वो आपके साथ शेयर किया। आज की मेरी शेयरिंग आप लोगों को पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। न्यू देखने वाले सब्सक्राइब ज़रूर कर दिया करें। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखा करें। अब दें इजाज़त, अपनी दुआओं में मुझे मेरी फैमिली को याद रखिएगा। अपना भी बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।